Good morning, students and friends. Today our discussing chapter will be chapter number 6.2, as per 8th class, Communicative English. The title of the chapter is The Good Bacteria. Sometime we think about bacteria, they are so harmful and also very dangerous for us. But it is not true that all bacteria are dangerous, either harmful. Few bacteria are there, okay, they are harmful or they are dangerous. So today we are going to discuss about the bacteria. Okay, the title of this chapter is The Good Bacteria. So friends, if newly you are watching my video lecture, so please subscribe it and hit the bell icon also. This video lecture will be half Hindi and half English. Okay, so let me read for you this lesson, at the same time explain and translation. Nature gave man land that was covered with the green forest, air that was pure and refreshing, and water sources that were clean and sprinkling. But man, in his greed, has polluted all these. He has polluted the land with the sewage, garbage and industrial waste. He has polluted the air with toxic fumes, and he has treated the world's river and ocean as dustbin. Okay, so nature gave us so many things to us. What we got by the nature? We got green forest, at the same time fresh air, at the same time clean and sprinkling water. But due to having the greediness of the man, he always polluting the environment. Especially how he pollute the land, he make the land just like a sewage, and he made the river and ocean just like a dustbin. At the same time, he polluted the air with toxic fumes. तो प्रकृति ने हमको बहुत ही अच्छी तरह से हमारा हर आवश्यकता को, हमारा हर जरूरत वाली चीज़ों को हमको दिया है. स्पेशली प्रकृति ने हमें क्या क्या दिया है? सबसे पहली बात है, प्रकृति हमको अच्छी हवा को दिया है, प्रकृति ने हमको स्वच्छ पानी को दिया है, प्रकृति ने हमको एक ग्रीन फॉरेस्ट वाली जमीन को दिया है. लेकिन इंसान क्या करता है? लालच में आकर के इन सभी को पॉल्यूशन करने में लगा हुआ है. टॉक्सिक मटेरियल के द्वारा वो तो इन्वायरमेंट को पॉल्यूट करता है, जिसके चलते जो शुद्ध हवा जो है वो पॉल्यूटेड हो जाता है ना. लैंड को वो सीवेज या गार्बेज ये सब डालने के द्वारा वो उसको पॉल्यूटेड करता है. और फिर क्या होता है, जो रिवर है, जो ओशन है, ये सभी को वो क्या करता है कि बस एक डस्टबिन की तरह वो उसको इस्तेमाल करता है. मिलियंस ऑफ टन्स ऑफ रबिश आर डंप्ड इनटू द वर्ल्ड्स रिवर एंड ओशन एवरी ईयर, हार्मिंग मैरीन लाइफ. इफ टू मच सीवेज इज पोर्ड इनटू सी एंड रिवर, देयर वाटर कैन नो लॉन्गर डाइल्यूट इट. ऑल द ऑक्सीजन in the water it's used up and the fish began to die. If this process will be continuing further, what will happen? The marine life will be destroying, and the marine life will be disturbed, and that is the reason. Okay, is prakar yadi wo hamesha karta rahega, है ना, वो आगे अपने इसी प्रकार अगर वो
समुद्र में, नदियों में, है ना, और उसको डस्टबिन की तरह इस्तेमाल करता रहेगा, जो रबिश होता है ना, और मिलियंस ऑफ टन रबिश रबिश और ये सभी को अगर वो रिवर में, ओशन में उसको डालता रहेगा, तो डेफिनेटली देर विल बी अ प्रॉब्लम फॉर मैरिन लाइफ. There will be a problem of marine life. At the same time, the fish will begin to die. Why? Because there is a reason. There is a reason. If this rubbish that would goes to the river and to the ocean, so what will happen? The water that will be something different, and all oxygen will be used for that particular matter, and there will be lack of oxygen, and due to that reason the fish will going to die. तो यदि इसी प्रकार होता रहेगा तो ऑक्सीजन खत्म हो जाएगी, और खत्म होने के चलते कहाँ पर, पानी में ऑक्सीजन खत्म हो जाएगी, और जो सारे रबिश वगैरह उस पानी में जा कर के गिरता है और वो खत्म होने में, मेल्टेड होने में, यानी पानी में मिक्स होने में बहुत समय लग जाएगा, और इसी के चलते क्या हो सकता है, इसी के चलते और ऑक्सीजन की कमी हो जाएगी, और जितने भी फिशेस है वो सभी मतलब वो मर जाएंगे. Now, what can be done about all the garbage and other toxic substances being dumped into our lake and rivers? Fortunately, people are now becoming increasingly aware of the garbages of environmental pollution. In many places, industries are being directed by the governments to stop poisoning the environment. Scientists are working on ways to clean up the mess, and it is costing millions and millions. अभी थोड़ा जागरूकता पैदा हुआ है, है ना. Now the awareness began to started, and the people knew that the environment is polluting, and because of that reason that will be leading us to a dangerous life. Okay, तो इसी के चलते उनको ये महसूस हो गया लोगों को कि अभी कुछ खतरा मंडरा रहा है, और इसी के चलते जागरूक हो गए वो, और साथ ही साथ जो गवर्नमेंट के गवर्नमेंट जो है वो क्या करने लगती है कि अब कई सारे फैक्ट्रियों को गंदा पानी या तो फिर एनवायरनमेंट को पोल्यूट करने वाले धुआं, ये सभी को रोकने के लिए मजबूर करती है, और साइंटिस्ट भी अभी थोड़ा आगे आ चुके हैं, और वो एनवायरनमेंट को स्वच्छ करने में, है ना, वो पूर्ण रूप से मतलब तैयारी में लगे हुए हैं, और इसी के लिए सरकार के द्वारा मिलियंस एंड मिलियंस रुपीज़ क्या होता है, खर्च होता है. The people became earnest, and now the factories are stopped by the government to produce the smoke and all the harmful substance toward the environment. Okay, the scientists also, they are trying to clean the environment, and because of that reason millions and millions are spending. Millions and millions are spending. However, we can take the help of bacteria to solve the problem of pollution without having to spend too much on it. Most of us think of bacteria as harmful disease causing invisible creature, but actually only a few species of bacteria are dangerous. The majority of bacteria are quite good and helpful. Without this good bacteria, life on earth would be impossible. Okay, so that is the reason. Okay, so if we spent a lot of money, okay, so instead of that, we would cultivate bacteria.
And previous, when I began this class, I told you that most of the people, they are fearing to the bacteria. And they think that the bacteria are always dangerous and always harmful. But a vast species of bacteria, they are not dangerous. And they would help to clean the environment. That is why now this day it is trying and it is happening. The environment is cleaning by the bacteria. तो हमारा सोच होता है कि बैक्टीरिया जो है वो क्या होता है कि हार्मफुल हो सकता है और बैक्टीरिया जो है वो मतलब कई सारी बीमारी का कारण हो सकता है. ये सच है, लेकिन सभी बैक्टीरिया बीमारी के कारण नहीं होते. सभी बैक्टीरिया और खतरा के कारण नहीं होते. उनमें से कुछ ही स्पीशीज प्रजाति के बैक्टीरिया जो है वो खतरा के कारण है, बाकी सब हमारे लिए लाभदायक है. तो राइटर यहाँ पे एक शब्द कहते हैं कि विदाउट बैक्टीरिया लाइफ इज इम्पॉसिबल. ठीक है, बैक्टीरिया के बिना ये जो जीवन चक्र है ये संभव नहीं है. बैक्टीरिया हेल्प डिग्रेड एंड डेड एनिमल्स एंड प्लांट्स. ओके, दोस दे ब्रिंग वैल्यूएबल न्यूट्रिएंट्स बैक टू द अर्थ. सम स्पीशीज ऑफ बैक्टीरिया हेल्प क्लीन अप हार्मफुल पॉल्यूटेंट्स आउट ऑफ द एनवायरमेंट. दे डू दिस बाय ए प्रोसेस कॉल्ड बायो रेमेडिशन. ट्रेडिशनल टेक्निक्स फॉर डिटरमाइनिंग एंड locating toxic waste are very expensive. In contrast, bacteria are cheap and accurate sensor of toxic chemicals. So what we see here, bacteria, they help to degrade the dead plants and animals. And due to that reason, the fertility again brought up to the earth. तो बैक्टीरिया क्या करता है, ये डिग्रेड करता है किस चीज को, जो डेड एनिमल्स से और डेड प्लांट्स से. और इसी के चलते क्या होता है कि जो फर्टिलिटी है ये फिर से धरती पे यानी अर्थ पे आता है. कई जो स्पीशीज ऑफ बैक्टीरिया जो है हमारा हार्मफुल पॉल्यूटेंट्स जो इन्वायरमेंट में होता है उसको क्लीन करने में मदद करते हैं. और उसी का जो प्रोसेस है उस प्रोसेस को ही क्या कहा जाता है, बायो रेमेडिएशन. ठीक है, इस प्रोसेस को बायो रेमेडिएशन कहा जाता है. सम बैक्टीरियास दे आर हेल्पिंग टू क्लीन द एनवायरमेंट and that process is being called bioremediation. Okay, so next paragraph is that bacteria are the most numerous organism in the soil. They are a necessary part of the cycle by which carbon, nitrogen, sulfur and phosphorus are recycled back into the environment. You know, there are some gases that I read here, carbon, nitrogen, sulfur, and phosphorus, okay, they are recycled into the environment due to the activity of bacteria. ये सभी जो नाम को मैंने पढ़ा, कार्बन, नाइट्रोजन, सल्फर और फॉस्फोरस, ये सभी रिसाइकल्ड हो रहा है किसी के चलते, बैक्टीरिया के चलते. विदाउट दिस साइकिल देर वुड बी नो लाइफ ऑन द अर्थ. ओके, दैट्स वेरी क्लियर. विदाउट दिस साइकिल, ओके, द लाइफ इज इम्पॉसिबल इन द अर्थ. इसी जो चक्र है ना, और इसी चक्र के बगैर लाइफ मतलब जीवन जीना बड़े मुश्किल है. टॉक्सिक सब्सटेंस डिस्चार्ज्ड बाय फैक्ट्रीज पोज सीरियस एनवायरमेंटल
and health risk. They enter soil, air, and water and pollute them. They don't break down easily by natural process. Some toxic material that are coming from the factories and that spread in the environment, okay, that is very riskful for health. At the same time, they pollute the water, they pollute the soil, they pollute everything in the environment. And they are taking a long time for breaking. That is the reason the pollution is increasing, and due to that reason, we are suffering with several diseases. जो toxic material जो factories से आता है, जमीन में फैल जाता है, environment में फैल जाता है, पानी में फैल जाता है, और ये इतने आसान तरीके से क्या नहीं होता, breakdown नहीं हो पाता है natural process से, और इसी के चलते हम कई सारे बीमारी में, संक्रमण में हम ग्रसित हो जाते हैं। तो इसीलिए फिर क्या होता है कि साइंटिस्ट क्या करता है, साइंटिस्ट हैव डेवलप्ड ए प्रोसेस विच इज नोन एज द प्रोसेस ऑफ पायर रेमेडिएशन। बाय दिस प्रोसेस द गुड बैक्टीरिया आर यूज्ड टू डाइजेस्ट टॉक्सिक सब्सटेंस एंड कन्वर्ट देम इनटू लेस हार्मफुल एनवायरमेंट। ओके, दैट द प्रोसेस इज बीइंग डन बाय द साइंटिस्ट। Okay, previous as I told you, the toxic material, they are not, breaking by the natural process, and that is why they are making bioremediation process. Okay, तो ये जो toxic material है वो इतना जल्दी क्या नहीं हो पाता है कि इतना जल्दी breaking नहीं हो पाता है, इसलिए bioremediation process को अभी साइंटिस्ट क्या करता है, यही सही समझा है, और उसी प्रोसेस के द्वारा वो क्या करता है, जो पॉइजनस जो गैसेस है उसी को वो क्या करते हैं, जो हार्मफुल एलिमेंट है इन सभी को लेस हार्मफुल एलिमेंट्स में वो कन्वर्ट करते हैं। तो ये सभी करने के लिए कौन सहायक होता है, ये सब करने के लिए जो बैक्टीरिया सहायक सिद्ध होता है। Let's take the example of dyes. Dyes, what is, जो color वगैरह होता है उसको dyes कहा जाता है, है ना? So are part of liquid waste from textile factories. ये textile factories से ये आने वाले एक liquid है, ठीक है? The color in the dyes filter out the sunlight from the water. ठीक है, इन फैक्ट लाइक ए पेयर ऑफ सनग्लासेस, एज ए रिजल्ट ऑल द प्लांट्स एंड एनिमल अफेक्टेड रिवर डोंट गेट द नॉर्मल अमाउंट ऑफ सनलाइट एंड डाई वेरी वेरी सून। ओके, नाउ द डाइस आर कमिंग फ्रॉम द फैक्ट्रीज एंड पोरिंग इन द वाटर, एंड ड्यू टू डाइजेशन दैट बिकम जस्ट लाइक ए सनग्लास, that become just like a sunglass. As much as the plant and the marine life supposed to get the sunlight, they are unable to get that. And because of that reason, they began to, they are going to die very soon. जैसे toxic materials जो dyes है ना, ये जो color water जो है ये आके नदी में या पॉड में गिरता है तो वो सनग्लास की तरह बन जाता है, और जैसे वो सनग्लास की तरह बन जाता है तो पर्याप्त सूर्य की जो रोशनी है ना, जो उनको मिलना चाहिए, किनको मिलना चाहिए, जो जो पानी में जो एक्वाटिक एनिमल्स एंड एक्वाटिक प्लांट्स उनको मिलना चाहिए, वो पर्याप्त मात्रा से नहीं मिल पाते हैं। आपको पता है जो सूर्य का जो रोशनी है, यानी सूर्य जो है ऊर्जा का प्रमुख होता है, ठीक है, मैं एनर्जी का प्रमुख होता है, अगर वो चीज़ नहीं मिले तो फिर क्या प्रॉब्लम होगा कि बहुत जल्दी ये एनिमल्स क्या हो जाएंगे, मर जाएंगे। साइंटिस्ट हैव गॉन बैक टू नेचर इन देयर सर्च फॉर ए सॉल्यूशन।
दे सीम टू हैव फाउंड द सॉल्यूशन इन ए हेल्पफुल बैक्टीरिया. तो इसीलिए साइंटिस्ट क्या करता है, हेल्पफुल बैक्टीरियाज को लेता है ना, और हेल्पफुल बैक्टीरिया को लेकर के इस समस्या का समाधान करना चाहता है. टेस्ट हैव शोन दैट ए बैक्टीरियम विच इज फाउंड अराउंड द आउटफ्लो पाइप्स एट सम फैक्ट्रीज इट डाइज. जो बैक्टीरियाज उसे आसपास में पाए जाते हैं, जिस पाइपलाइन से जो डाइस का जो पानी है वो बाहर निकलती है, उसी में जो बैक्टीरियाज रहते हैं कि वो डाइस को वो क्या करते हैं, खा जाते हैं. इन ऑर्डर टू गेट द फूड इट नीड, इट ब्रेक्स डाउन द डाइस इनटू द एलिमेंट. इट इज मेड ऑफ नाइट्रोजन कार्बन कार्बन एसेट्रा. तो इसी प्रकार से मतलब इसको ब्रेकिंग करने के द्वारा डाइस को जो ब्रेकिंग जो है ये बैक्टीरिया करती है, और जैसे वो ब्रेकिंग होता है वो ब्रेकिंग के चलते ही एनवायरनमेंट में साफ सुथरा माहौल पैदा होता है, साफ सुथरा वातावरण पैदा होता है. वन ऑफ द मेन टास्क द फेसिंग ऑफ द साइंटिस्ट इज टू प्रोड्यूस एनफ बैक्टीरिया इन द राइट प्लेस टू ट्रीट द वेस्ट और इफेक्टिवली. इफ द बैक्टीरिया आर जस्ट लेफ्ट इन द रिवर दे आर वॉश्ड अवे विद द फ्लो ऑफ वाटर एंड हैव नो रेमेडियल वैल्यू. नाउ द साइंटिस्ट आर ट्राइंग टू ग्रो मोर एंड मोर बैक्टीरिया. अभी साइंटिस्ट क्या चाहता है कि अधिक से अधिक बैक्टीरिया को प्रोड्यूस करना चाहता है, और वो चाहता है और उस नदी में बैक्टीरिया को छोड़ देता है, मतलब बैक्टीरिया को बनाता है या किसी भी तरह से वह डालता है या क्रिएट करता है. लेकिन जब वो बह जाता है ना पानी में बैक्टीरिया, तो फाइनली क्या होता है इसमें, और जो रेमेडियल वैल्यू जो है नहीं रहता है. साइंटिस्ट आर ट्राइंग टू प्रोड्यूस मोर एंड मोर बैक्टीरिया इन द रिवर. But if it would flow of water and have no remedial value. That is why there is a solution. What is the solution? The solution that the scientists have come up with is to put the bacteria on plastic balls. तो समाधान क्या निकलता है यहाँ पे, कि प्लास्टिक बॉल्स जो होते हैं उसी के ऊपर बैक्टीरिया को रखने के लिए वो चाहते हैं, ताकि बैक्टीरिया बहते हुए चला ना जाए. कहाँ पर ये बना रहे हैं, पानी में बना रहे हैं. पानी में क्यों रखा जाता है, क्योंकि जो भी मतलब हार्मफुल सब्सटेंस है ये बैक्टीरिया ही क्या कर सकता है कि उसको तोड़ सकता है, ब्रेकिंग कर सकता है. जैसा 174 पेज नंबर का ऊपर वाले पैराग्राफ में हमने देखा था कि बैक्टीरिया क्या करता है, जितने भी मतलब थिंग्स होता है, जो रबीज थिंग्स होता है उसको डिग्रेड करने में, मरे हुए एनिमल्स से, मरे हुए प्लांट्स से उसको डिग्रेड करने में मदद करता है. तो ठीक ऐसा ही बैक्टीरिया जितना नदी में रहेगा और उतने ही वो क्या करेगा, वहाँ जो सब्सटेंस है, टॉक्सिक्स मटेरियल्स है, वो सभी चीज़ों को तोड़ना चालू करेगा. तो इसीलिए उसको सेव करके रखने के लिए क्या किया जाना चाहिए, जो प्लास्टिक बॉल्स होता है उसे बॉल्स के ऊपर उसको रख देना चाहिए, ताकि ये बहते हुए नहीं जाए और वो वहाँ पर बने रहेंगे. दिस बॉल्स कैन देन बी स्ट्रंग टूगेदर लाइक बीड्स एंड केप्ट इन ए पर्टिकुलर पार्ट ऑफ द रिवर विच बिकम्स ए फीडिंग ग्राउंड फॉर द बैक्टीरिया. तो वो बॉल को बांध करके जैसे कि बीड्स को रखा जाता है वैसा वो रखेंगे तो हमेशा बना रहेगा. Perhaps in the course of time it will be possible to find bacteria with a good appetite for cleaning up other pollutants apart from dyes. तो इसी प्रकार से क्या होता है कि मतलब डाइस से ज़्यादा प्रभावित नहीं होगा तो भी, और बहुत सारे पॉल्यूटेंट हैं, ये पॉल्यूटेंट को क्या कर सकते हैं, ये बैक्टीरिया तोड़ सकते हैं और इन्वायरमेंट को, पानी को, सभी को क्या कर सकते हैं, ये क्लीन रख सकते हैं. बट द बेस्ट सॉल्यूशन परहैप्स इज टू बी मोर केयरफुल अबाउट द पॉल्यूशन.
we produce and the problem we create for nature. तो सबसे बड़े समाधान क्या है, सबसे बड़ी रेमेडी क्या है कि हम जो पोल्यूशन करते हैं है ना, वो पोल्यूशन को हम रोके. We need to control to the pollution. Okay, that is the best remedy and that is the best solution. If we do like, then only the environment will be cleaned. If we don't do that, if we do not ask for that, so what will happen? Otherwise, a day will come when nature won't have any appetite for us. ये प्रकृति भी हमें साथ नहीं देगी. हाँ, प्रकृति के द्वारा हमें जो सारे चीज मिलता है वो सारे चीज हमको साथ नहीं दे पाएगी. तो आज का लेसन ये है कि रियलिटी में बैक्टीरिया हमें किस प्रकार से मदद करता है, बैक्टीरिया का जरूरी क्या है ना, जो साइंस में आप भली भांति उसको बहुत अच्छी तरह से जान सकते हैं, समझ सकते हैं, लेकिन फिर भी इस इंग्लिश लेसन में जो मटेरियल मुझे मिला है ना, जो व्याख्या इसमें रहा, और मैं आपको सेटिस्फाई करने की पूरी कोशिश करी. सो एनीवे, यदि कोई भी प्रॉब्लम है तो आप कमेंट कर सकते हैं, कमेंट में लिख सकते हैं, मैं आगे ट्राई करूँगा. और लगभग इस बुक में जितने भी चैप्टर्स हैं, लगभग सारे चैप्टर्स को मैं पूरा कर दिया. कोई एक दो पोएम बचा हुआ होगा है ना, तो बचा हुआ होगा, लेकिन सारा पूरा कर दिया. अगर कई बच्चे ये कहते हैं कि नो कंट्रीज आर फॉरेनर, तो ये जो एक पोएम है, सॉरी नो मेन्स आर फॉरेनर, ये जो पोएम है उसको व्याख्या करने के लिए दरअसल 9th क्लास वाले जो वीडियो में बना रखा हूँ उसी में वो चीज़ है. और साथ ही साथ जो ब्लैक एरोप्लेन नाम का एक लेसन है ना, उसका भी वीडियो मैंने नहीं बनाया क्योंकि वो ऑलरेडी 10th क्लास के लिए मैं बना करके रखा हूँ. ये दोनों लेसन 9th और 10th में आपको मिल सकता है, जिसकी आवश्यकता है वो वहाँ से ले ले. और आगे चल करके सो आई विल बी ट्राइंग टू डू इन डिफरेंट वे. अभी तक मैं हिंदी इंग्लिश मिक्स कर करके कह रहा था, और आगे चल करके जो वीडियो बनेगा फिर से मैं चैप्टर शुरू करूँगा जो कंप्लीटली इंग्लिश में रहेगा. सो एनीवे, जिसको जो पसंद है, जिसको जिसमें कंफर्टेबल है, उसे वो इस तरह से इस्तेमाल करें. थैंक यू. मे गॉड ब्लेस यू. हैव ए गुड डे.